बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगस्त का पूरा महीना मानसून की तूफ़ानी बारिशों के बायस सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैरतुनख्वा समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में शदीद मौसमी सूरत हाल के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी करें। तो दोस्तों, अगस्त के पहले हफ्ते के दौरान सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैरतुनख्वा समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मानसून बारिशों के ताकतवर सिलसिले के बायस मानसून की तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी रहेंगे। ताहम इस दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में अगस्त के पहले 10 दिनों के दौरान गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश के इम्कान है, जबकि इस दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश की मिकदार कम से कम 100 से 200 मिलीमीटर, बाज़ इलाकों में 300 मिलीमीटर तक पहुँचने का इम्कान है। ताहम इस दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में शुमाली, जनूबी और मगरबी पंजाब, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, खैरतुनख्वा और शुमाली बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़, बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी रहेंगे। अगस्त के दौरान मुल्क के शुमाली और शुमाल मगरबी इलाकों के साथ जनूबी इलाकों में मानसून की और मगरबी हवाओं की अच्छी बारिशों के इम्कानात हैं। ताहम इस दौरान अगस्त के दौरान मगरबी हवाओं का झुकाव मज़ीद मुल्क के जनूबी इलाकों की तरफ हो सकता है, जिसके बायस मुल्क के शुमाली, वस्ती और बाज़ जनूबी इलाकों में भारी बारिशों का इम्कान मौजूद है और इस दौरान बाज़ इलाकों में शदीद बारिशों की वजह से सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। ताहम इस दौरान कुछ इलाकों में शदीद मौसमी सूरत हाल पैदा होने का इम्कान है। अगस्त के दौरान बारिशों के सिलसिलों के हवाले से बात की जाए तो अगस्त के दौरान मानसून और मगरबी हवाओं के 2 से 3 सिलसिले शुमाल, मगरबी, वस्ती और जनूबी पंजाब में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का बायस बनेंगे। इस दौरान खैरतुनख्वा, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान में 3 से 4 बारिशों के सिलसिले आने का इम्कान है। इस दौरान 1 से 2 मगरबी हवाओं और 1 से 2 मानसून बारिशों के सिलसिले दाखिल होने का इम्कान है, जबकि बलूचिस्तान में इस दौरान मगरबी सिलसिलों से अच्छी बारिशों का इम्कान है और मानसून की कमज़ोर हवाएँ दाखिल होने का इम्कान है, जिसके बायस बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। जबकि अगस्त के दौरान कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में और मुसलसल बारिशों के सिलसिले वक्फे से जारी रहेंगे और अगस्त के दौरान कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों में 3 बारिशों के सिस्टम आने का इम्कान है और इस दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में वक्फे से तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे, जबकि इस मौसमी रिपोर्ट में कुछ तब्दीलियाँ होनी बाकी हैं।